Good afternoon, students. Shalini Garg from Bhopal. आज की हमारी English class है. हमने जो Saturday पढ़ा था, उसी को continue करेंगे. We will continue the lesson from Saturday. On Saturday, we learned about present tense in simple present tense form and present perfect. Form, continuous form. Today we are going to discuss about present perfect tenses plus present perfect continuous tenses. Saturday को जो हमारी class हुई थी उसमें आपने बहुत interest participate किया था, बहुत अच्छे से answer भी किया था. I hope कि आज की हमारी class में भी आप participate करेंगे. तो अगर हम screen पर देखेंगे तो present की बात हो रही है. We're talking about present. When we are talking about tenses, are we talking about these presents जो हमें बर्थडे पर मिलते हैं या गिफ्ट में मिलते हैं, और are we talking about a present which is talking about time? Remember friends, we are talking about time. हम कौन से present की बात कर रहे हैं? So remember, we are talking about present जो आपको बर्थडे पर मिलता है उसके बारे में नहीं. We are talking about the present which talks about time. We are also talking about present perfect tense today. The key words in present perfect tense are has or have. जैसा कि हमने एट क्लास में already we have learned कि has और have का इस्तेमाल किया जाता है plus past participle का इस्तेमाल किया जाता है. तो अगर आप स्क्रीन पर ध्यान से देखेंगे तो two main parts are has or have plus past participle. तो has कब यूज करते हैं? When it is, when we have a subject which is singular. Have कब यूज करते हैं? When we have a subject which is full, two or more than two हो या इससे ज्यादा हो, बहुत सारा हो, तब हम have का इस्तेमाल. On the screen you can see certain structures which we use. You have already learned about them. इसके बारे में आप पहले पढ़ चुके हैं, but please take it as a revision class. Note down the structures because we will be doing exercises today. और उस समय हमें ये revision काम आएगा. पहला example आप पढ़ सकते हैं. I, you, we और they. I, we, you और they जो हैं, ये subjects जो अलग-अलग numbers के साथ जा रहे हैं, और इन्हीं numbers के हिसाब से आपको has या have का इस्तेमाल करना होता है. He, she, it. तो I, you, we और they चूंकि plural हैं, we will be using have. He, she, it are singular, so you has. Negative you have to add not, so have not plus past participle. When we are making the question, जो have है वो हमारा सबसे पहले आ जाएगा, helping verb पहले आएगा, उसके बाद subject लिखेंगे, जैसा कि structure में हमने अभी तक सीखा है. Please note down the structures, then we will move forward to other examples. अपनी notebook में structure को लिख लें. जैसे हमारी क्लासरूम की पढ़ाई होती है और आपके टीचर आपके सामने ब्लैकबोर्ड पर काम करते हैं, उसी तरह से यहाँ उस स्क्रीन पर देख करके अपनी नोटबुक में लिखना होता है. जो स्ट्रक्चर में अभी लिखे हैं नोटबुक में, अब आप इन एग्जांपल्स की नकल उतारने की बजाय आप उन स्ट्रक्चर्स के साथ इन एग्जाम्पल्स को मैच करेंगे कि कैसे हमने उन स्ट्रक्चर्स को यूज किया है. He हमारा सब्जेक्ट है, affirmative sentence है. फर्स्ट कॉलम देखिए जहाँ affirmative लिखा था. He, उसके बाद has, bought, past participle, third form आपने लिखी है verb की, past participle form, bought a skateboard. इंटरोगेटिव क्वेश्चन में जैसा कि आपने स्ट्रक्चर में लिखा हुआ है, अपनी नोटबुक में नोट कर देखें. हैज पहले आ गया है, बट बॉट अ बाइक. नेगेटिव में हमें नॉट ऐड करना पड़ता है. ही हैजंट बॉट अ बाइक. हैज नॉट का शॉर्ट फॉर्म है हैजंट.
और not जो है उसे हम has या have के साथ ही add करते हैं negative बना लेते हैं. So what is the past participle? बार बार हम past participle use करते हैं. Let us revise and know what actually the past participle is. For regular past tense verb हम ed लगा करके past participle बना लेते हैं. Walk, talk. लेकिन कुछ ऐसे irregular past had, by, का bought, eaten, shown, written, bought. ये सभी words ऐसे हैं जो कि हम अब तक अपनी lessons में पढ़ चुके हैं. Always keep in mind that we have to use past participles with and have. जहाँ कहीं भी हम has और have. Hello. Yes. हाँ जी बोलें. Let us see another example. Regular verbs के लिए हमने ed लगाया है और irregular जो verbs हैं उनके लिए हमने अलग forms use करे हैं जैसा कि हमने अभी list में देखा. अब हम present perfect क्यों use करते हैं? Why do we actually learn English in class? क्या हम सिर्फ exam pass करने के लिए English पढ़ते हैं? नहीं. We are learning English so that आप जब classroom के बाहर हो तभी आप इस English को use कर सकें. तो हम present perfect कब use करेंगे ये जानना जरूरी हो जाता है. Please note down in your notebook when we use present perfect. We use present perfect action still going on. जो थोड़ा पहले शुरू हुआ है लेकिन अभी भी चल रहा है. Virtual class has started since 1st of July. जुलाई में स्टार्ट होके और अभी तक ये क्लास चल रही है. स्कूल हैज नॉट स्टार्टेड येट. एक्शन दैट स्टॉप्ड रिसेंटली या अभी अभी कोई काम किया हुआ है. शी हैज कुक्ड डिनर. वी हैव लर्न्ड ट्रांसलेशन. अभी आपने थोड़ी देर पहले निशा मैडम से ट्रांसलेशन किया और अब नहीं पढ़ रहे हैं, अब कुछ नया पढ़ रहे हैं तो वी हैव लर्न्ड ट्रांसलेशन. स्कूल हैज नॉट स्टार्टेड येट. इस तरह के जो एक्शंस हैं विच हैव स्टॉप्ड रिसेंटली जो अभी खत्म हुए हैं उनके लिए हम प्रेजेंट परफेक्ट का इस्तेमाल करते हैं. सो व्हाट आर द मेन यूजेस? एक्शन विच इज स्टिल गोइंग ऑन, एक्शन दैट हैज स्टॉप्ड. हेलो. यस बोलें, अपना नाम बताएं. मैम आवाज नहीं आ रही है जरा. हाँ जी, कहाँ से आवाज नहीं आ रही है? हेलो. हाँ, स्कूल का नाम बोलें, हम आपको सुन सकते हैं. There are some more uses of present perfect tense. Finished action के लिए that has influence on the present. कोई ऐसा action जो पहले पूरा हो चुका है लेकिन उसका effect अभी भी है. जैसे कि if you have lost a key, तो जो आपका lock है वो नहीं खुल रहा है जब तक कि आपकी चाबी नहीं मिलेगी. हालांकि हम past tense में आपने कोई है चाबी, तो I lost my key भी बोल सकते हैं, लेकिन हमें I have lost my key बोलना होता है. क्यों? क्योंकि हम अब अपना दरवाजा है जो भी ताला आपकी पिछली चाबी खुली है उसका आप नहीं खोल सकते हैं. उसका इफेक्ट अभी भी है पास्ट एक्शन का, इसलिए आई हैव लॉस्ट माई की प्रेजेंट परफेक्ट टेंस यूज हो रहा है. एक्शन हैज टेकन प्लेस वंस, नेवर और सेवरल टाइम्स बिफोर द मोमेंट ऑफ स्पीकिंग विच हैज. आप यू लुक एट द स्क्रीन प्लीज. स्क्रीन पर जो दो यूज किए हुए हैं उनको अपनी नोटबुक पर नोट कर लें. कई बार आई हैव नेवर बीन टू ऑस्ट्रेलिया. हमने जो काम पहले कभी किया है हम उसे उसके बारे में बात करने के लिए प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का यूज करते हैं. कभी कभी जो बहुत बार काम किया है रिपीटेडली कई बार उसको बताने के लिए भी हम प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के जो वाक्य हैं उनमें टाइम के जो एडजेक्टिव्स यूज होते हैं प्लीज स्क्रीन की तरफ देखें और उन्हें नोट कर लें. जहां कहीं आपको ये की वर्ड्स दिखेंगे यू हैव टू यूज हैव विद देम. ऑलरेडी, एवर, जस्ट,
never, yet, not yet. Yet के दोनों forms आप use कर सकते हैं. For, since, so far, so far, till now और up to now. जब हम present perfect continuous की बात करेंगे, अब इसके बारे में बात करेंगे. यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल्स दिए हैं नेगेटिव स्ट्रक्चर्स किस तरह बनते हैं. इनको लिखने की जरूरत नहीं है, केवल पढ़ लें. पढ़ने से और प्रैक्टिस करने के लिए भी ये मटेरियल आपको दिया जा रहा है. जुलाई और अगस्त के फर्स्ट वीक तक आपके पास कई बार फ्री पीरियड्स मिलते हैं और रिलीज होते हैं, तब आप अपने प्रैक्टिस करें. आई हैव नॉट, आई हैवन्ट. तो हैव नॉट का शॉर्ट फॉर्म है, आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है. इस तरह से यू कैन टॉक विथ योर फ्रेंड्स, जो काम आपने नहीं किए हैं उनके बारे में वर्ब लगा करके आप यूज करें. एंड यू कैन ऑलवेज विद देम इन क्लास. उसी वाक्य को आप क्वेश्चन की तरह भी पूछ सकते हैं. यू कैन डिवाइड योर क्लास इन टू टीम्स और उसके बाद आप क्वेश्चन पूछ करके एक क्विज की तरह इसे प्रैक्टिस कर सकते हैं. We had talked about already और ये क्योंकि एक क्लास में इसके डिफरेंस के बारे में कम बात होती है और सैटरडे की हमारी क्लास में एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपने यूजुअली के यूज के बारे में पूछा था विच वॉज वेरी नाइस. इससे इसलिए मैंने आज यहाँ पर वी आर डिस्कसिंग अबाउट यूज ऑफ डिफरेंट एडजेक्टिव्स. कब हम ऑलरेडी यूज करते हैं, कब हम येट यूज करते हैं. ऑलरेडी मीन्स दैट हैज समथिंग हैपेंड, और पहले से जो चीज घटना हो चुकी है उसके बारे में हम जब बात कर रहे हैं तब हम ऑलरेडी का इस्तेमाल करते हैं. वी हैव ऑलरेडी हैड अवर समर हॉलीडेज. आपके समर हॉलीडेज पहले खत्म हो चुके हैं इसलिए हम ऑलरेडी बात करेंगे. येट मीन्स समथिंग दैट वी हैव एक्सपेक्टेड हैज हैपेंड और हैजंट हैपेंड. येट के बारे में हम तब बात करते हैं जो हमने एक्सपेक्ट किया है और अब होने वाला है या अभी नहीं हुआ है. अवर विंटर वेकेशन हैव नॉट येट. विंटर वेकेशन अभी स्टार्ट नहीं हुई है तो आप ये लगा सकते हैं येट और नॉट. लेकिन आपका ऐसे ही 15 अगस्त सेलिब्रेशन अभी नहीं हुआ है तो जब हम उसके बारे में बात करेंगे तो प्रिपरेशन भी हम अगस्त में स्टार्ट करेंगे. लेकिन इट इज श्योर दैट वी विल ऑल सेलिब्रेट 15 अगस्त. ऐसी सिचुएशन में हम येट का इस्तेमाल करते हैं. प्लीज रिमेम्बर ऑलरेडी और येट का डिफरेंस पता होने से जब आप कोऑर्डिनेट सेंटेंसेस और कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस के बारे में पढ़ेंगे तब भी आपको सहायता हो. तो ये जो इन्फॉर्मेशन आपके स्लाइड पर दी है इसे यदि आप नोट करना चाहें तो नोट कर सकते हैं. ऑलरेडी का यूज ऐसी घटनाओं के लिए होता है जो कि पहले विच हैव ऑलरेडी हैपेंड अर्लियर विच हैज फिनिश्ड, जो हो चुकी है घटनाएं, और येट जो घटनाएं होने वाली है और हमें मालूम है. इसी तरह फॉर और सिंस है. फॉर और सिंस ऐसे वर्ड्स हैं जिनके बारे में हम बहुत अच्छे से जानते हैं. फॉर आप किस समय यूज करते हैं, वी यूज प्रेजेंट परफेक्ट टेंस जब एक्शन के बारे में बात हो रही हो, और फॉर जो है ड्यूरेशन ऑफ टाइम के लिए यूज होता है. समय लंबा ऐसा ड्यूरेशन बता रहे हैं आप, कितने घंटों की बात करें. लेकिन एक पॉइंट ऑफ टाइम के बारे में जब हम बात करें, व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट अ पॉइंट ऑफ टाइम, सर्टेन वर्क स्टार्टेड एट अ सर्टेन टाइम, तब हम सिंस की बात करते हैं. यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख सकते हैं बहुत सारे यहाँ पे हमने ऐसे टाइम्स मेंशन किए हैं व्हेन वी यूज सिंस. सो प्लीज नोट डाउन दैट वी यूज सिंस फॉर पॉइंट ऑफ टाइम. यहाँ पर कुछ एग्जांपल्स हैं. आई हैव बीन इन द ऑफिस सिंस 9 o'clock. और इसी तरह जब लेंथ ऑफ टाइम की बात करते हैं तब हम फॉर की बात. 2 weeks कोई पॉइंट ऑफ टाइम नहीं है, ड्यूरेशन ऑफ टाइम है. एक समय है, एक लंबा अंतराल है. एन आवर, 10 मिनट्स, अ फोर्टनाइट, 15 दिन का जो समय होता है उसको हम फोर्टनाइट कहते हैं. एग्जाम में कई बार आपके पास एप्लीकेशन आती है फॉर अ लीव ऑफ फोर्टनाइट और हमको समझ में नहीं आता है कि हमें कितने समय लिखना है क्योंकि हम तो अभी याद करके आए होते हैं तो वीक ही लिखना लिख देते हैं या कंफ्यूज हो जाते हैं. तो यू प्लीज बेटर रिमेम्बर कि हम जब फोर्टनाइट बोलते हैं इट मींस अ टाइम ऑफ 2 weeks और 15 days.
अब लेट अस नाउ प्रैक्टिस. हेलो मैम. यस मैम, हमें समझ में नहीं आ रहा, एक बार और बता दीजिए. अपना नाम बोलें और अपना स्कूल भी बोलें. माय नेम इज सिमी राजपूत, एक्सलेंस ऑफ विदिशा. वेरी गुड सिमी. सो सभी स्टूडेंट्स याद रखेंगे कि जब आप क्वेश्चन पूछें तो आपको अपना इंट्रोडक्शन देना है. जब मैंने क्लास शुरू की थी तब मैंने अपना नाम बताया था और ये बताया था कि मैं भोपाल की हूँ. उसी तरह आपको करना है कि आपको माइक लेने के बाद अपना नाम बताना है और अपने स्कूल का नाम बताना है. गुड क्वेश्चन सिमी, पर आप क्या बताएंगी कि आपको सिंस और फॉर समझना है या ऑलरेडी और एट समझना है? सिंस और मोर. वेरी गुड. फॉर सिंस जो होता है उसको हम कब यूज करते हैं? जब पॉइंट ऑफ टाइम हो. पॉइंट ऑफ टाइम कोई एक पर्टिकुलर टाइम है. अगर 1 o'clock कोई डेट दी हुई है या आप यहाँ पर देख सकते हैं इस बलून में देख रहे हो April 4th एक डेट दी हुई है 2001 एक ईयर दिया हुआ है 12:30 एक पॉइंट ऑफ टाइम है. ये जितनी भी बबल्स आप स्क्रीन पर देख रही हैं उसमें एक पॉइंट ऑफ टाइम लिखा हुआ है 9 o'clock तो एग्जैक्ट पॉइंट ऑफ टाइम दिया हुआ है. ठीक है, तो जब पॉइंट ऑफ टाइम है तब हम सिंस का इस्तेमाल करेंगे. लेकिन अगर एक लंबा पीरियड लग रहा है जैसे 2 hours है 12:30 की बजाय लिखा हुआ है 12 hours मतलब एक ड्यूरेशन ऑफ टाइम है एक लंबा समय निकल रहा है या शायद सिर्फ 2 घंटे हैं लेकिन 2 hours है 2 o'clock नहीं है. 2 o'clock है तो पॉइंट ऑफ टाइम है एग्जैक्ट कितने बजे और 2 hours है तो एक अंतराल है समय का ड्यूरेशन ऑफ टाइम लेंथ ऑफ टाइम जिसे आप कह सकते हैं अगर है तो हम तब फॉर का इस्तेमाल करते हैं. समझ में आया सिमी? सिमी विदिशा मैम. सिमी तो अब आप एक अगर आपको समझ में आया तो आप प्लीज ये एक्सरसाइज का पहला वाला सेंटेंस करें सॉल्व और आंसर दें. सिंस आई हैव हैड सिंस मार्च 1 क्योंकि ये डेट दी हुई है. किसी और ने आपको हेल्प किया कि आपने अपने आप बताया? क्या मैम आपने अपने आप आंसर दिया है? नो मैम, हेल्प की है. हाँ, किसने हेल्प किया से थैंक यू बोलिए. थैंक यू. वेरी गुड. लेकिन अब आप सेंटेंस नंबर 2 करिए. आई हैव बीन इन बुफेलो सिंस आएगा कि फॉर आएगा? मैम फॉर. कब आएगा फॉर? बाकी पूरा पढ़िए कौन सा सॉल्व कर रही हैं आप. आई हैव हैड दिस बुक फॉर 2 weeks. वेरी गुड. वेरी गुड सिमी, समझ गए हैं. ताली बजाइए सिमी के लिए. सो सिंस और फॉर का जो यूज है वो हम सबको समझ में आया है कर सकते हैं. और जो आपकी डिफिकल्टीज थी वो सिमी बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा और उसके बाद उन्होंने समझ के आंसर भी किया है. तो आई एम थिंकिंग आई एम गेटिंग दैट ऑल ऑफ यू हैव अंडरस्टूड इट. सो वी शुड हम एवर और नेवर के बारे में बात करें. जैसे हमने ऑलरेडी और येट के बारे में बात की थी वैसे ही आप एवर और नेवर भी ऐसे वर्ड्स हैं विच कम अक्रॉस इन अवर लेसन्स वेरी ऑफन. एवर और नेवर ऐसे शब्द भी हैं जो कि आप अपने डेली यूज में भी उनको यूज करके और आप एक्सप्रेस कर सकते हैं अपनी बात. एवर मीन्स एट एनी टाइम कभी भी एंड नेवर मीन्स कभी नहीं. तो ध्यान रखें एवर इज पॉजिटिव एंड नेवर इज नेगेटिव. तो जब हम नेगेटिव सेंटेंसेस बना रहे हैं यू कैन यूज नेवर और जब हमें पॉजिटिव सेंटेंसेस बनाने हैं तब हम एवर का यूज करते हैं. यहाँ पर कुछ एग्जांपल्स हैं. हैव यू एवर मेट अ फेमस पर्सन? हैव यू एवर मेट क्या आप कभी मिले हैं? कभी किसी एनी टाइम कोई स्पेसिफिक नहीं है. देन वी हैव नेवर मेट अगर हम कभी नहीं मिले हैं तो नेवर मेट. ओके सो वी हैव अनदर स्लाइड. प्लीज लुक एट योर स्क्रीन केयरफुली अपने स्क्रीन पर ध्यान दें. प्रेजेंट परफेक्ट की जरूरत कब पड़ती है? ये ऐसा टेंस है जो कंपैरेटिवली कम यूज होता है इंग्लिश लैंग्वेज में. खासतौर से हम जब रोज की भाषा में इसका इस्तेमाल करते हैं तो हम मैंने जब आपसे प्रेजेंट सिंपल टेंस पढ़ाया था तब आपको बताया था कि जो सिंपल टेंसेज हैं इनडेफिनेट टेंसेज उनका इस्तेमाल हम भाषा में
अधिक करते हैं. यदि इफ यू आर गुड विथ इट यू कैन टॉक मोस्ट ऑफ द टाइम. लेकिन क्वेश्चंस भी पूछना है जब हमें कुछ घटनाओं के बारे में. हैव यू एवर वर्कड एट अ जॉब, हैज शी एवर वर्कड एट अ जॉब. तब जब हम दूसरे से बात कर रहे हैं, कोई नए फ्रेंड से मिले हैं, उनके बारे में आप जानकारी लेना चाहते हैं, तब हम हैव का इस्तेमाल करते हैं. और इसका शॉर्ट आंसर भी होता है यस आई हैव. हमसे अगर किसी ने पूछा है हैव यू एवर सीन अ पार्क, यस आई हैव. हैव यू एवर सीन एन एरोप्लेन, नो आई हैवंट. तो जब हम शॉर्ट आंसर्स की बात कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं आमने सामने, तो हम हैव के प्रश्न पूछते हैं जानकारी के लिए. और जब हमसे पूछा जाता है तो हम उत्तर देते हैं शॉर्ट आंसर में. ये भी एक इम्पॉर्टेंट स्ट्रक्चर है, इसके बारे में डिटेल में हम बाद में पढ़ेंगे. लेकिन ये आपके एग्जाम में भी आता है, याद रखें. शॉर्ट आंसर हम कब देते हैं, जब सामने वाला, बात करने वाला हमारे सामने होता है, हम उससे प्रश्न पूछ रहे होते हैं या उसने हमसे प्रश्न पूछा है, तब हम शॉर्ट आंसर्स देते हैं और प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का इस्तेमाल करते हैं. हम यहाँ पर कुछ एग्जांपल्स देख सकते हैं. अब चूंकि हमारी क्लास हो गई है तो आई वांट यू टू फाइंड मिस्टेक्स. हमें पता है कि हमें क्या सही करना चाहिए. तो ये जो सेंटेंसेस हैं उन्हें ध्यान से आप पढ़ें और आपको इनको करेक्ट करके आंसर देना है. पहला एग्जाम्पल जो है वो हमने सॉल्व कर दिया है. I have played tennis last week. अब इसमें क्या गलती है, लास्ट वीक की बात हो रही है तो हमको सिर्फ I played tennis last week लिखना था. हम जब कोई एक्शन पास में खत्म हुआ है लेकिन उसका असर ट्रांसफर हो रहा है तभी हम have लगाते हैं. प्लीज रीड द सेकेंड सेंटेंस एंड ट्राई टू करेक्ट इट. सभी स्टूडेंट्स अपने नोटबुक में इन वाक्यों को लिखने की बजाय सीरियल लिखें और उनका सही आंसर लिखें. बी लिखें और उसमें जो करेक्शन करना है वो लिखें. सी लिखें उसके बाद करेक्शन. इसे पूरा उतारने की जरूरत नहीं है, ये आपके क्लासरूम के ब्लैकबोर्ड की तरह है, तो उसको रीड करिए, आपके सामने रहेगा. आप केवल आंसर लिखें, इससे हमारा और आप सबकी प्रैक्टिस होगी. जिस किसी को भी अपना आंसर करेक्ट करने के बाद आंसर पढ़ना है वो माइक लेगा और उसके बाद यू टेल योर नेम एंड इंट्रोड्यूस योर स्कूल. आफ्टर दैट प्लीज रीड योर आंसर. आपका क्लासरूम, विदिशा का क्लासरूम बहुत अच्छा लग रहा है और खंडवा का भी. कॉन्ग्रेचुलेशंस. भीतरवार ग्वालियर के स्टूडेंट्स को स्क्रीन दिखाई दे रहा है, हाथ ऊंचा करें. स्क्रीन पर एक्सरसाइज दिख रही है भीतरवार ग्वालियर, तो हाथ ऊंचा करें सभी स्टूडेंट्स. वेरी गुड, वेरी गुड, थैंक यू. आप अगर कोई क्वेश्चन पूछना चाहें तो माइक लेकर के पूछ सकते हैं. नीमच के जो हमारे स्टूडेंट्स हैं, वुड यू लाइक टू आंसर? क्या आप अपना आंसर देना चाहेंगे? दे हैव फिनिश्ड वर्क येट. इसमें क्या करेक्शन है? ये जो आपने आंसर्स लिखे हैं उनको प्लीज चेक कर लें. ये जो अब स्लाइड आपके सामने है ये करेक्ट आंसर्स वाली है. तो जो वाक्य आपने अपनी कॉपी में नोट किए हैं, आंसर्स लिखे हैं, उनको आप चेक कर सकते हैं. आई विल यू आई प्लेड टेनिस लास्ट वीक. दे हैव नॉट फिनिश्ड वर्क येट. क्योंकि येट है इसलिए काम अभी तक हुआ नहीं है. या हम कह सकते हैं दे हैव फिनिश्ड वर्क ऑलरेडी. दे हैव फिनिश्ड वर्क ऑलरेडी. व्हेन डिड यू बाय दैट अम्ब्रेला? बी का आंसर है लुक आई हैव बॉट अ न्यू अम्ब्रेला. आई बॉट 3 सीडीज लास्ट वीक.
she didn't see that film. She hasn't ever seen that film. So what did we learn? Ek chota sa revision, keywords already. Uske baad, I've already finished my homework. Not yet. Not before. Scientists have not yet discovered a cure. इसी तरह never और ever के बारे में एक revision कर रहे हैं हम. Never, not at any time. I have never seen such a beautiful sunset. इसी तरह ever का इस्तेमाल at any time including the present. आज और आज से पहले हमने नहीं किया है या उसके बारे में आप पूछना चाहते हैं question कि आपने ये activity की है तो have you ever ridden a horse? एडवर्ब की जगह कहाँ होती है? Already, ever, never, yet, इनको हम कहाँ लिखेंगे? हमेशा याद रखें, have या has के बाद लिखेंगे. Have के बाद ही आपको एडवर्ब का प्लेसमेंट करना है, इस चीज को हमेशा याद रखें. एग्जाम में अक्सर ये छोटी सी गलती होती है कि एडवर्ब हम गलत जगह लिख देते हैं, ऑब्जेक्ट के बाद लिख देते हैं या ऑब्जेक्ट के पहले लिख देते हैं. तो याद रखें कि हम हैव जो है उसको हमेशा हैव के बाद ही एडवर्ब को लिखते हैं. हैव ऑलरेडी, हैव येट, हैव एवर, हैव ही नेवर, ऐसा नहीं लिखेंगे. हैज ही नेवर करने की क्वेश्चन जब आप लिख रहे हैं तब हम उसका स्ट्रक्चर चेंज करेंगे. यहाँ सिंस और फॉर के लिए एक क्वेश्चन आया था इसलिए यहाँ पर सिंस और फॉर के कुछ और एग्जाम्पल्स आपके साथ स्क्रीन में दिए हुए तो आप जो है इसे पढ़ सकते हैं. पॉइंट ऑफ टाइम और ड्यूरेशन और लेंथ ऑफ टाइम के बारे में है ये. ओके, प्रैक्टिस मेक्स परफेक्ट. सो ऑलवेज रिमेम्बर दैट यू हैव टू कीप ऑन प्रैक्टिसिंग. आज की हमारी क्लास जो अब तक हुई है उसके बारे में यदि कोई डिफिकल्टी हो तो आप पूछ सकते हैं. हमारे बाकी के समय में आई वुड लाइक टू कंटिन्यू विद प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस. ये अंग्रेजी में जो परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस है ये सबसे कम यूज होने वाला टेंस है और जैसे जैसे हमारी होती जा रही है मॉडर्न इंग्लिश में ये ऑब्सोलीट होता जा रहा है. इट इज यूज वेरी लिटिल इन इंग्लिश लैंग्वेज. व्हेन वी आर टॉकिंग प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस एक ऐसा टेंस है जो लिखते समय भी और पढ़ते समय भी अंग्रेजी भाषा में बहुत कम इस्तेमाल किया जाता है लेकिन एग्जाम के लिए इसे पढ़ना होता है. Also, we should know कि when do we use it. जिस तरह हमने देखा था कि present simple, past simple और future simple tenses बहुत ज्यादा use होते हैं उसी तरह present perfect continuous जो tense है और खासतौर से future perfect continuous tense लगभग न के बराबर use होते हैं. To talk about an action in progress, progress मतलब जो चल रहा है इसीलिए कभी कभी हम continuous tense को progressive tense कहते हैं. आप एग्जाम में पढ़ते हैं प्रोग्रेसिव टेंस में कन्वर्ट करिए. प्लीज कन्वर्ट इट इनटू प्रोग्रेसिव टेंस. इसका मतलब होता है कंटिन्यूअस. सो कीप इन माइंड वी हैव बीन वेटिंग फॉर द बस फॉर 20 मिनट्स. वी हैव बीन यहाँ पर हमने हैव के साथ क्या लगा दिया बीन. इट हैज बीन रेनिंग फॉर 2 आवर्स. लगातार फॉर 2 आवर्स समथिंग हैज बीन हैपनिंग और अभी भी हो रहा है. ठीक है, प्रेजेंट परफेक्ट में हमने क्या किया था ऐसे एक्शंस की बात कर रहे थे जो कि खत्म हो चुके हैं उनका सिर्फ इफेक्ट है अभी. लेकिन हम अब ऐसे एक्शंस की बात कर रहे हैं जो पहले शुरू हुए थे और अभी भी चल रहे. द टुडेज वर्चुअल क्लास हैज बीन गोइंग ऑन सिंस 11 o'clock. इस तरह की जो आपकी सिचुएशन है उसमें हम इसे यूज करें. रिपीटेड एक्शंस हो रहे हैं. Started in past, लेकिन अभी तक हो रहे हैं. Anna has been playing the piano since she was 4. आप देख सकते हैं कि एक छोटी बच्ची है वो एक पियानो बजा रही है उसके बाद वो बड़ी हो गई है तब भी बजा रही है. बहुत सालों तक रिपीटेड एक्शन है तब भी हम उसकी बात करते हैं. An action which ends the present. I have been swimming. अब भी जस्ट अभी अगर कोई एक एक्शन कंप्लीट हुआ है तब भी हम प्रेजेंट कंटिन्यूस की बात करते हैं. कीवर्ड्स क्या है, फर्क क्या है. हाउ लॉन्ग हैज शी बीन क्राइंग. कितनी देर से रो रही है. द
तब हम बात करेंगे. इसलिए क्वेश्चन क्या पूछना है, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस यूज करने से पहले हाउ लॉन्ग, कितनी देर से हो रही है एक्टिविटी, लेटली या रिसेंटली. आई हैव बीन वर्किंग आउट लेटली. जो है एक्सरसाइज वाली बॉडी मिलती है तो वो इसलिए आप हमने क्या यूज किया है, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस. जब हम बातचीत करते हैं, जैसा कि मैंने पहले आपको बताया, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस जो है वो थोड़ा इम्प्रैक्टिकल होता है, इसलिए उसका यूज धीरे धीरे कम होता जा रहा है. लेकिन रिटन लैंग्वेज में जब आप खासतौर से इंग्लिश अटेम्प्ट कर रहे हैं, प्लीज यूज द टेंस करेक्टली विद अ प्रॉपर स्ट्रक्चर, जो कि हमने अभी बात. प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस और प्रेजेंट परफेक्ट सिंपल टेंस में क्या अंतर है, इसके बारे में आज हमने पढ़ाया था, क्योंकि हम सो दैट वी आर नॉट कंफ्यूज. आप एग्जाम्पल देखिए प्लीज अपनी स्क्रीन पर. एम्फेसिस ऑन एक्टिविटी. अगर जब हमने जैसे ही कंटिन्यूअस वर्ड यूज किया, अब हम एक्टिविटी की बात करें तो फोकस किस चीज पर है, एक्टिविटी पर है. लेकिन जब हम प्रेजेंट परफेक्ट सिंपल की बात कर रहे हैं तो एम्फेसिस रिजल्ट पर है. He has repaired the car. Result आ गया. He has been repairing the car. काफी देर से repair कर रहा है. How long? जैसा कि मैंने पूछा था, आपको पूछना है how long? कितने समय से काम चल रहा है. तब हम continuous का इस्तेमाल करते हैं, present perfect. लेकिन अगर काम खत्म हो गया है अभी, he has repaired the car. The class has finished. तब हम present perfect simple tense का इस्तेमाल करते हैं. हाउ मैनी पूछते और हाउ लॉन्ग पूछते. प्रेजेंट परफेक्ट सिंपल है तो आपने काउंटिंग पूछा. आई हैव आयरन 29 शर्ट्स. आई हैव बीन आयरनिंग सिंस 10 AM इन मॉर्निंग. वी हैव स्टडीड 3 क्लासेस. तीन पढ़ लिया है आपने, 3 क्लासेस पूरे हो गए हैं. वी हैव स्टडीड 3 पीरियड्स टूडे. वी हैव बीन स्टडींग सिंस फर्स्ट पीरियड. बस समझ में आ गया है. स्ट्रक्चर्स है हमारे पास, ये नोट कर सकते हैं आप. इफ यू हैव एनी क्वेश्चंस, यू कैन कम अप विद क्वेश्चंस. अपने माइक्स ऑन करें और क्वेश्चन पूछ सकते हैं. आपकी स्क्रीन पर एक एक्सरसाइज है प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस की, इसे सॉल्व करें. जिन्हें समझ में आ गया है वो एक्सरसाइज को सॉल्व करें. यू हैव टू फिल इन द प्रेजेंट परफेक्ट प्रोग्रेसिव टेंस भरना है. याद रखें कि ब्रैकेट में जो वर्ड दिया हुआ है वो रूट फॉर्म है वर्ब का, उसके साथ आपको जो हेल्पिंग वर्ब का स्ट्रक्चर है वो लगाना है. हैज बीन और आईएनजी लगाना रहेगा, या हैव बीन और आईएनजी लगाना है. याद रखें कि हैज बीन और हैव बीन सिंगुलर और प्लूरल के हिसाब से आपको. प्लीज आंसर. रतलाम, गुड आफ्टरनून. रतलाम के जो स्टूडेंट्स हैं, कैन यू हियर मी, प्लीज रेज योर हैंड्स. अपने हाथ ऊंचे करें अगर आप क्लास में स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है और आवाज भी सुनाई दे रही है. थैंक यू. तो अब आप माइक लें और करें जरा फर्स्ट सेंटेंस. नीमच के स्टूडेंट्स ने आज कोई आंसर नहीं दिया है, आप आज माइक लेकर के एक आंसर दे दें. तो द सेंटेंसेस विच यू कैन सी हियर आर फिल इन द ब्लैंक सेंटेंसेस. उनको नोट करने की बजाय आप केवल जो ब्लैंक आंसर भरना है उसे नंबर डाल के लिखें. वन, इट हैज बीन रेनिंग, तो आप केवल हैज बीन रेनिंग को अपनी कॉपी में लिखें. इसी तरह कलेक्ट का कॉन्सेप्ट. थ्री और फोर और उसके बगल में आप आंसर लिखो. भीतर बार ग्वालियर के जो है, जो फर्स्ट फ्लोर में स्टूडेंट बैठे हैं आपके पास,
And schooling? Naam bataye? My name is Lakshmi Baghel, School of Excellence, Vidisha. Very good, Lakshmi. First question ka answer de rahi hu. Answer, it has been running for... Very good, very good. Achha, ek baat lagti. To aapne last mein padha, H-O-U-R-S. उसको हम पढ़ेंगे आवर्स, इसमें साइलेंट रहेगा, ठीक है? ओके मैम, थैंक यू. और इट वाज वेरी गुड आंसर लक्ष्मी, वेरी गुड. सभी ने सुना होगा कि लक्ष्मी ने इतना अच्छी तरह से आंसर दिया है, और हम सबको इसी तरह से अपनी कॉपी में पढ़ करके या आप सामने स्क्रीन पर देखते हुए आंसर दे सकते. उन्होंने अपना नाम बताया, उनका नाम बता करके और फिर आंसर दिया. वेरी गुड लक्ष्मी, थैंक यू. Got it. Next, next answer कौन देना चाहेगा? Fourth वाला sentence का answer if somebody would like to try. धार के जो students हैं, दाही धार. Students from Neemuch have not given an answer today. On Saturday they were trying to connect. Please try to give answer. गलत होने से डरने की बजाय please attempt करें. You can always. Hello ma'am. Yes. I am Jahad Dobe, School of Excellence, Vidisha. Very good. Welcome. बोलें. Second question का answer है. Meena has collecting stamp since 1995. Since 1995. हाँ, very good. एक आपको ऐसे लग रहा है क्या कि दोबारा बोलेंगे answer जल्दी से कुछ छूट गया जल्दी में? ओके मैम, मीना हैज कलेक्टिंग. हाँ, एक मिनट, थोड़ा सा रुकिए. हैज के बाद कुछ छूट रहा है क्या? बीन, बीन. वेरी गुड, वेरी गुड. कभी कभी जल्दी बोलने में और जल्दी लिखने में भी हमसे कुछ छूट जाता है. आंसर आप सही दे रही थी एंड यू नो द करेक्ट आंसर. वेरी गुड. तो एवरीबडी नोटिस कि ये जो एक बहुत कॉमन मिस्टेक है, ये हमसे भी होती है. जब हम जल्दी में आंसर देते हैं और जल्दी जल्दी आंसर लिखते हैं तो इस तरह की गलतियां होती हैं. तो हमेशा याद रखें, जब भी कभी आप एग्जाम में आंसर दें तो आप उसे चेक जरूर करें. और अगर हम बातचीत करें और थोड़ी बहुत गलती हो जाती है तो जल्दी में तो हो सकता है कि उसे हम कवर करके ठीक कर लें, लेकिन एग्जाम में हम उसको बाद में ठीक नहीं कर सकते हैं. कॉपी सबमिट करने के पहले जरूर चेक करें. इफ यू हैव एनी डिफिकल्टीज प्लीज गिव योर आंसर्स. यहाँ पर हमने आंसर्स आपको पूरे दे दिए हैं. जो स्टूडेंट्स अपनी कॉपी में सॉल्व कर रहे हैं प्लीज उसे चेक करें. खंडवा के जो हमारे स्टूडेंट्स हैं उनकी क्लास बहुत अच्छी लग रही है, लेकिन आज आपने क्लास में पार्टिसिपेट नहीं किया है. प्लीज पार्टिसिपेट इन क्लास. आंसर देना चाहेंगे कोई सा? लास्ट वाला दीजिए, फोर्थ वाला, माइक लेकर के. हेलो मैम. यस मैम. एक्सलेंस गुना. वेरी गुड. नाम बताएं. संजना जाटव. हाँ संजना, वेरी गुड. बोले. बॉब हैज बीन प्लेइंग टेनिस सिंस ही वाज सेवन. वेरी गुड, वेरी गुड. आज की क्लास में आपने जो पढ़ा है उसको बहुत अच्छे से आंसर भी किया. आई एम रियली हैप्पी. हम सब अपने लिए ताली बजा सकते हैं. और आज की जो क्लास है उसमें गर्ल्स हेलो मैम. मैम माय नेम इज ऋषिका कुशवाहा, स्कूल ऑफ एक्सीलेंस विदिशा. हाँ बोले. फोर्थ वाले का आंसर. हाँ बोले. आई हैव बीन वेटिंग फॉर द बस फॉर 15 मिनट्स. वेरी गुड. हैव क्यों लगाया है हमने? क्योंकि वो प्लूरल है. आई. वेरी गुड, वेरी गुड. आई को प्लूरल की तरह ही ट्रीट करते हैं. आई भले ही सिंगल होता है, लेकिन जैसे आप हिंदी में बोलते हैं ना, हम गए थे, लोग खुद को भी हम बोलते हैं, वैसा ही आई को अंग्रेजी में भी प्लूरल की तरह ट्रीट किया जाता है. वेरी गुड. थैंक यू, थैंक यू. तो आज की हमारी क्लास जो है वो अब यहीं पर हम खत्म करेंगे. आज आप लोगों ने बहुत सुंदर आंसर दिए. प्लीज कीप ऑन प्रैक्टिसिंग. एक छोटा सा गेम बना लीजिए, क्विज टाइम बना लीजिए, जिसमें आप हैज और हैव वाले क्वेश्चन एक दूसरे से पूछें और शॉर्ट आंसर्स दें. ये आपको बातचीत करने में, जहाँ कहीं आप कहीं जगह जाएंगे इंटरव्यू समझिए, और एग्जाम क्वेश्चन इस तरह के आते हैं जिसमें शॉर्ट आंसर पूछा जाता है. थैंक यू वेरी मच फॉर टूडेज क्लास. थैंक यू मैम.
आपसे पढ़कर बहुत अच्छा लगा मैम. ओह थैंक यू वेरी मच. मे गॉड ब्लेस यू. वेलकम.